Assalamu alaikum. Good evening, everyone. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alaihi wasallam. I start in the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. And peace be upon our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. This is Tirmizi Ashrafi from Association of Muslim Professionals. And I welcome you all in this informative session of employability training program on interview skills and techniques. I would now do a small presentation on AMP India Foundation. Introduction of AMP India Foundation. AMP India Foundation is a not-for-profit organization registered under Section 8 of Companies Act 2013. Government of India for providing voluntary social services to meet the ends of underprivileged individuals, that is upliftment of the underserved and needy through education and vocational training, employment support, medical relief, economic empowerment, student mentorship and guidance, employment assistance cell. We all are witnessing AI success as one of the most admirable national level NGOs striving for 3 E's, education, employment, and empowerment. Keeping in mind AIF's core objective of supporting the underprivileged, promoting education, and creating economic empowerment, AIF had launched a special project with the name of AIF Employment Assistance Cell. Our major EAC activities include job fairs, job drives, employability training programs in colleges, skill training camps, candidate mobilization, skill development courses. Job fairs. Job fairs is one of the flagship projects of AIF, and we have successfully organized 43 job fairs till date. Every job fair has participation of minimum 50 companies and 2,000 plus candidates. AIF has organized job fairs in the past in collaboration with Thane Police, Aurangabad Police, West Bengal Minority Finance Development Corporation, Andhra Pradesh State Minorities Finance Corporation, and other reputed NGOs. These governments, organizations, and NGOs collaborate with AIF as local partners and take care of the local ground promotions in the job fair arrangements. AIF invites corporates like TCS, Asian Paints, Reliance Group, Cafe Coffee Day, McDonald's, Team Lease, Tech Mahindra, and other reputed corporates in the job fairs. Job drives. Job drives are similar to job fairs but are organized on a much smaller scale compared to job fairs. In a job drive, we typically invite only up to 2 to 3 corporates. Employability training programs. AIF's employability training program, or ETP, has been developed to assist job seekers find the right job at the right place and at the right time, and to become the right fit in a present-day modern organization. Our ETP trainers are seasoned professionals who have in-depth understanding of employability training and committed to investing their valuable time, resources, and knowledge in grooming the candidates. Skill training company tie-ups and candidate mobilization. AIF has partnered with reputed skill training companies like Tata Trust, Whirlpool, Tech Mahindra Foundation, etc. We have also arranged skill training melas in Mumbai by inviting around 20 skill training companies to hire and train unskilled candidates who could not pursue their higher studies after 10th or 12th standard. Candidate mobilization. AIF has mobilized candidates for various skill development courses like AC technician, mobile repairing technician, and solar engineering under Skill India mission in centers all across India. Our achievements: 43 plus job fairs, 9 online job fairs, 275 plus job drives, 6 online job drives,
220 plus employability training programs, 21 online ETPs, 100 plus mock interviews in colleges, 25,000 plus candidates placed in jobs. So this is the AIF introduction. Thank you very much. And I would now introduce our speaker for today, Mr. Muhammad Yunus Mansouri. Mr. Muhammad Yunus Mansouri is a seasoned professional in training and development, having 16 years of experience, imparted skills, product and process session with IEC, Reliance, ICICI, Bajaj, Aptech, HDFC, Bharti AXA Life Insurance, Max Life Insurance, top-notch corporate houses of Indian IT and financial industry. So, I would now welcome our expert speaker, Mr. Muhammad Yunus Mansouri, to please carry on with the session. Over to you, sir. Thank you so much, Temiji bhai. Thank you. Thanks a lot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Shuru Allah ke naam se. जो निहायत रहम वाला बड़ा मेहरबान है. अल्हम्दुलिल्लाह, दिस इज अ ग्रेट टाइम फॉर द शेयरिंग द नॉलेज एंड द स्किल्स व्हाट एवर आई हैव अर्न इन माय लाइफ विथ यू ऑल. एंड नो डाउट द लाइफ इज अ लर्निंग प्रोसेस, सो ऑब्वियसली आई विल आल्सो लर्न विथ यू. थैंक यू सो मच. So now coming on today's topic, it's a very important and bahut ahmiyat rakhne wala topic hai jis par hum aaj baat karenge. How to crack the interview skills and the techniques. Basically, hum log jab bhi interview ke liye apply karte hain, so just one second, I'm sharing my screen. So our today's workshop is on interviewing skills and techniques, how to take the interview and how to win the job. Because interview is nothing but interview is marketing yourself. You are selling yourself in front of the persons, whatever the knowledge, whatever the experience you got, these all are you are showing to an interviewer, and you are selling, you are marketing yourself. So now welcome to this session. I'm starting my session with first thing first. What we have to do, हमें क्या करना होता है जब हमें जॉब के लिए अप्लाई करना हो, ठीक है ना. तो सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज होती है यहाँ पर जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए, वो होता है हमारा रिज्यूमे. रिज्यूमे से एम्प्लॉयर जो है, जो कंपनी आपको नौकरी देने वाली है, जिसे हम हिंदी में नियोक्ता बोलते हैं, वो क्या देखती है कि व्यक्ति कितना पढ़ा लिखा है, कैंडिडेट कितना पढ़ा लिखा है, क्या एजुकेशन है उसकी और उसका नॉलेज क्या है. रिज्यूमे में कभी भी जब आप रिज्यूमे देते हैं किसी भी कंपनी में, तो उसको कई बार चेक करें देने से पहले, क्या कहीं मैंने उसमें कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक तो नहीं करी है, कोई स्पेलिंग तो हमारा गलत नहीं हो गया है. वो सारी चीजों को आपको देखना है. देन उसके बाद उसके साथ जब आप अगर कवर लेटर दे रहे हैं, वैसे कवर लेटर देना चाहिए, अगर कवर लेटर आप लगा रहे हैं जो यूज़ ना हो, चाहे स्पेलिंग चाहे ग्रामेटिकली, रिज्यूम जो है हमेशा ये ध्यान दीजिएगा कि रिज्यूमे में आप जो है आपका रिलेवेंट वर्क एक्सपीरियंस लिखे, जिसके साथ जो जॉब आप जिसके लिए अप्लाई कर रहे हैं उससे रिलेवेंट वर्क एक्सपीरियंस हो. देखिए, एक होता है बायोडाटा. बायोडाटा किसके लिए काम आता है? ज्यादातर मैट्रिमोनीज के लिए. हम लोग पहले हम बोला करते थे बायोडाटा, ठीक है ना. देन उसका वर्जन जो एडवांस है वो बायोडाटा का, वो रिज्यूमे है जो हम जॉब के लिए अप्लाई करते हैं. और जब हम स्पेसिफिक किसी फील्ड की, किसी स्पेसिफिक जॉब के लिए अप्लाई करते हैं, तो हमें वहां पर करिकुलम वेटे, जिसे हम सीवी भी बोलते हैं, ठीक है ना, उसमें हमें बहुत इन डेप्थ हमें जो है उस फील्ड का और उस पर्टिकुलर प्रोफाइल का जिसपे हमने वर्क किया है उसका इन डेप्थ नॉलेज हमें देना होता है, ठीक है ना. आप जब जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो सिर्फ आप ही अकेले नहीं होते हैं, और भी लोग वहां पर जॉब के लिए अप्लाई करते हैं. तो आप ये ध्यान रखें कि आपका जो रिज्यूमे है
और कवर लेटर है, बहुत अच्छा डिजाइन किया हुआ हो, ऐसा भी नहीं हो कि उसमें बहुत सारी चीजें आपने जो अननेसेसरी है वो भी डाल दी हो, लेकिन हाँ आपका रिज्यूमे बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, ठीक है ना, ताकि उसे देखने के बाद जो इंटरव्यूअर हैं, जो कंपनी है वो आपको सेलेक्ट करें, वो आपको इंटरव्यू के लिए कॉल करें, इंटरव्यू के लिए इनवाइट करें। सीवी एंड कवर लेटर क्या है, आप अट्रैक्ट करते हैं कंपनी को, एचआर को, ताकि वो आपको जो है इनविटेशन दे कि आप आइए इंटरव्यू के लिए। ऑलराइट, हम जब पहला स्टेज जो होता है हमारा रिज्यूमे एंड कवर लेटर, उसको जब हम ओवरकम करते हैं, क्रॉस कर जाते हैं, तो नेक्स्ट जो हमारा स्टेप होता है वो है इंटरव्यू के सामने, इंटरव्यूअर के सामने फेस टू फेस आना। अब इंटरव्यूअर्स के सामने फेस टू फेस आने में कई तरह के अलग अलग टाइप्स ऑफ इंटरव्यूज हो सकते हैं, जिसमें वन टू वन हो सकता है, स्क्रीनिंग हो सकता है, फोन कॉल पे भी हो सकता है। ज्यादातर टाइम, मोस्ट ऑफ द टाइम, फर्स्ट टाइम जब इंटरव्यू होता है तो वो टेलीकॉलिंग के थ्रू मीन्स फोन कॉल पे ही होता है, देन उसके बाद में दूसरी तरह से इंटरव्यू लिया जा सकता है। यस, अगर आप इंटरनेशनल जॉब अप्लाई कर रहे हैं तो वहां ज्यादातर स्काइप, जूम, इसी को प्रेफर्ड करते हैं वो फर्स्ट टाइम। देन पैनल इंटरव्यू भी हो सकता है कि कुछ लोग सामने, ग्रुप इंटरव्यू भी हो सकता है, ठीक है ना। ज्यादातर आईएएस आईपीएस और जो गवर्नमेंट की एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब्स होती हैं, ज्यादातर उसमें 90% पैनल इंटरव्यू होते हैं। ग्रुप इंटरव्यूज भी हो सकता है कि एक इंटरव्यूअर हो और सामने जो है ग्रुप ऑफ कैंडिडेट्स हो, ठीक है। देन कोई वो आपको इंटरव्यू के लिए टास्क भी दे सकते हैं, उस वक्त भी दे सकते हैं जब आप इंटरव्यू में हैं, और उससे पहले भी दे सकते हैं। टास्क और टेक्निकल टास्क भी हो सकती है वो। देन वीडियो और स्काइप के थ्रू, जो जब से पैंडेमिक आप देख रहे हैं, कोरोना पैंडेमिक, तब से जो है कि ज्यादातर वीडियो और स्काइप पर ही हमारे इंटरव्यूज हो रहे हैं। अब फेस टू फेस या वन टू वन जो इंटरव्यू हम बोलते हैं वो बहुत रेयर केस में हो रहे हैं। सो जब भी आपको इंटरव्यू के लिए इनविटेशन मिले, आपको बुलाया जाए, तो आप ये पूछ सकते हैं ट्रिकी तरीके से कि हमें कौन से इंटरव्यू के लिए आना है। जनरली इंडिया में जो कल्चर है, मैंने आपको बताया है, इंडिया में जो ट्रेंड है वो अभी एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब्स के लिए पैनल वाला है, और अदरवाइज आप प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस और आप जो है कि कंपनीज, कॉर्पोरेट्स में अगर अप्लाई कर रहे हैं तो सबसे पहले फोन कॉल इंटरव्यू होता है, देन उसके बाद आपका जो है अब जो है वीडियो थ्रू वीडियो कॉल मीन्स स्काइप या जूम के थ्रू होने लगा है। सो दीज आर द टाइप ऑफ इंटरव्यू वो हमें फेस करने होते हैं अलग अलग सेक्टर में और अलग अलग जगह पर। उसमें से आप कौन सा फेस करने वाले हैं वो आपको देखना होगा। अगर आपको नहीं पता है तो आप इंटरव्यूअर से पोलाइटली पूछ सकते हैं, या आप कोई प्लेसमेंट कंसल्टेंट के थ्रू अगर जो है जॉब अप्लाई किया है तो आप उनको भी पूछ सकते हैं कि आने वाले वक्त वहां पर हमारा इंटरव्यू कैसा होगा। देन जब आप इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर हो चुके हैं, आपने रिज्यूमे सेंड कर दिया, आपने अपना कवर लेटर पहुंचा दिया है उनको, आपको इनविटेशन आ गया है, तो आपको कुछ तैयारियां इंटरव्यू से पहले भी करनी होगी। दैट प्रिपरेशन वी कॉल इट प्री इंटरव्यू प्रिपरेशन, ठीक है ना। देर आर सम स्टेप्स इन दैट प्री इंटरव्यू प्रिपरेशन। एक चीज हमेशा ध्यान रखिए कि व्हाट इज इंटरव्यू, इंटरव्यू इज ए लूप ऑफ क्वेश्चन से, और वहीं से आपको पूछा जाएगा जहां आपने उनको स्पेस दिया है, मीन्स जो आपने रिज्यूमे बनाकर दिया है, जो एक्सपीरियंस आपने गेन किया है, जो एजुकेशन आपने गेन किया है, उन्हीं में से वो जो है क्वेश्चंस पूछेंगे। और बनाएंगे उसी से वापस क्वेश्चंस करेंगे। मोस्ट ऑफ द टाइम यही होता है, और मेजोरिटी मस्ट बी ग्रांटेड, तो ज्यादातर टाइम जो होता है उसको हम जो है पिक करके चलें। ऑलराइट, देन प्री इंटरव्यू प्रिपरेशन में सबसे पहला जो आता है वो आता है रिसर्च द ऑर्गेनाइजेशन। आपको ये पता होना चाहिए, यू शुड अवेयर अबाउट द ऑर्गेनाइजेशन कि हम किस
क्या वो प्रोडक्ट सेल करता है ऑर्गेनाइजेशन या वो सर्विसेज प्रोवाइड करता है, उसके बारे में मार्केट में कॉम्पिटिटर कौन कौन है, उसके बारे में मार्केट में क्या लेटेस्ट न्यूज है, उसकी उस सेक्टर में उस फील्ड में उस कॉर्पोरेट की क्या वैल्यूज है. सो वी शुड नो अबाउट ईच एंड एवरीथिंग अबाउट ऑर्गेनाइजेशन वट एवर वी कैन गेट द इंफॉर्मेशन फ्रॉम द नेट और फ्रॉम डॉक्यूमेंट्स और वट एवर, जहां से भी आप लोग इंफॉर्मेशन सूचनाएं प्राप्त कर पाए आपको करना चाहिए, ठीक है ना. तो रिसर्च ऑन द ऑर्गेनाइजेशन, जब हम किसी के पास जाते हैं, से सपोज आपने प्रिपरेशन किया है अपने आप को मार्केट करने का, करीब आपने 20-22 साल एजुकेशन गेन किया है, आप उसे पेपर पे लेकर के जा रहे हैं, ठीक है ना. सो अगर आपने ऑर्गेनाइजेशन के बारे में अच्छा पता किया है, पूरी तरह से आपको नॉलेज है फील्ड में ऑर्गेनाइजेशन की क्या एस्टेब्लिशमेंट है, क्या सर्विसेज है, तो मान के चलिए कि यू कैन क्रैक द इंटरव्यू, यू विल क्रैक द इंटरव्यू. ऑल राइट. सो सेकेंड स्टेप जो है, जो प्रिपरेशन हमें करना है, पहला हमें ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पता करना है, दूसरा हु आर यू मीटिंग, आप किससे जो है इंटरव्यूअर कौन है आपका. सपोज आपका फर्स्ट राउंड क्या एचआर से होने वाला है, तो एचआर क्या करेगा, एचआर ज्यादातर क्या करते हैं कि वो आपको जो जिस ऑर्गेनाइजेशन में आपने काम किया है उसके बारे में ज्यादा से ज्यादा पता करने की कोशिश करेंगे, आपकी स्किल्स के बारे में पता करने की कोशिश करेंगे, एजुकेशन आपने उसमें मेंशन किया है तो ज्यादा उसके बारे में नहीं, लेकिन हाँ इंस्टीट्यूशंस क्या रहे हैं, यूनिवर्सिटी क्या रहे हैं, उस पर वो फोकस करने की कोशिश करते हैं. साथ ही साथ एचआर का इंटरेस्ट होता है कॉस्ट टू कंपनी, सीटीसी आपका कम से कम, मींस एज पर योर स्किल्स एंड एक्सपीरियंस, जितना वो कम से कम दे पाए उतने पे लाने की, मींस वो डिसाइड करते हैं ज्यादातर बजटिंग, स्किल्स एंड द नॉलेज कि आप सुटेबल हैं या नहीं है जॉब के लिए. तो आपका इंटरव्यूअर कौन है, क्या सिर्फ एचआर राउंड हो रहा है या वहां पर सेल्स के बंदे, अगर आपने सेल्स प्रोफाइल के लिए अप्लाई किया है तो क्या सेल्स के लोग भी वहां पर चिटिंग कर रहे हैं, तो वो आपको थोड़ा सा जो है पता करना चाहिए कि उस टीम का क्या बैकग्राउंड है. सपोज एक एग्जाम्पल के लिए कि ब्रदर तिर्मिजी इज एचआर मैनेजर एंड ही इज सिटिंग इन इंटरव्यू, जहां मुझे इंटरव्यू देना है तो मैं क्या करूंगा, मैं ये करूंगा कि मैं कुछ गूगल करूंगा इनके बारे में. सपोज ही इज वर्किंग विथ एएमपी एंड आई एम अप्लाइंग फॉर द एएमपी, सो वहां पर क्या करना होगा, मुझे एएमपी के बारे में नॉलेज गेन करना है, साथ ही एचआर मैनेजर कौन है उनका लिंक्डइन प्रोफाइल में देखूंगा कि उन्होंने कौन कौन सी कंपनी में काम किया है, कहां कहां किस तरह की परफॉर्मेंस उनकी रही है, बिकॉज वो लिंक्डइन पे होता है ज्यादातर, या मैं कहीं से भी फेसबुक के थ्रू या और कोई अगर प्लेटफॉर्म है तो उनके थ्रू उनके बारे में कुछ नॉलेज गेन करूंगा, ताकि मुझे उनकी मेंटेलिटी उनकी साइकोलॉजी समझ में आए थोड़ा. Then, if I am not getting any information from net or from anywhere, so मैं क्या करूंगा, मैं उसी network के पास जाऊंगा जिसके through मेरे पास वो job आई है. So suppose this job is coming from a placement consultant, so I'll again connect with the placement consultant कि मुझे कुछ information चाहिए. All right? Then कुछ हम plan करेंगे कि हमें इंटरव्यू में क्या क्वेश्चंस इंटरव्यूअर पूछ सकता है, हम प्रोबेबल जो क्वेश्चंस होंगे जो वो पूछ सकता है उसकी हम तैयारी करेंगे. ओके, ड्रेस की अगर बात करें तो ड्रेस बड़ी ही जो है फॉर्मल होना चाहिए, आपका ऑफिस ड्रेस कोड जो होता है वैसा होना चाहिए. अभी हम आगे और देखेंगे ड्रेसअप के बारे में, बिकॉज थोड़ा सा ग्रूमिंग पार्ट है ये, तो हम आगे की स्लाइड्स में देखने वाले हैं उसको. लेकिन हाँ, ड्रेस डिसेंटली हो, लाइट शर्ट हो, डार्क पेंट हो, अगर आपने टाई पहना है तो टाई आपका उसी कलर का हो, ठीक है ना, शर्ट को कॉन्ट्रास्ट करते हुए हो सकता है, और बड़ा ही डिसेंट होना चाहिए. ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप टी शर्ट और जींस में जा रहे हैं, स्पोर्ट्स शूज में जा रहे हैं, जॉगिंग शूज में जा रहे हैं, ये आप करेंगे भी नहीं, ठीक है ना. बट आप जो है सपोज मेल के लिए आप कोट पेंट टाई बिल्कुल पहन सकते हैं, लाइट शर्ट हो, डार्क पेंट हो, और ज्यादा डिजाइन वाला ना हो, ठीक है ना, चेक्स हो तो माइक्रो चेक्स हो, प्लेन शर्ट पहन सकते हैं आप, उस पर डार्क टाई कर सकते हैं. साथ ही साथ आपको शूज अगर पहनना है तो यू शुड वियर बेल्ट एंड शूज विद द सेम कलर, ब्लैक कलर ही चलता है, नॉट ब्राउन कलर, सो ब्लैक कलर ही होना चाहिए. इस तरह से आप जो है एक डिसेंटली ड्रेसिंग करके जाएं. साथ ही साथ पंक्चुअलिटी,
एचआर हो या सेल्स राउंड हो या फाइनल राउंड हो, कई बार राउंड्स ऑफ इंटरव्यूज होते हैं, तो ये जरूर ध्यान रखें और बी कॉन्शियस अबाउट दैट कि पंक्चुअलिटी शुड बी देयर। आप ट्रैफिक में जा रहे हैं, आपकी गाड़ी खराब हो गई है, आप कोई एक्सक्यूज वहां नहीं दे सकते हैं। अगर आपने एक्सक्यूज दिया है तो मान के चलिए कि आपके हाथ से जॉब निकल सकता है। सो बी ऑन टाइम, बी पंक्चुअल, हमेशा इंटरव्यू के कम से कम 10 मिनट पहले पहुंची, ताकि आप वहां जाकर के एटमोस्फियर से फैमिलियर हो पाए। आपको ये भी पता चले कि कितने लोग आ रहे हैं, किस तरह से इंटरव्यूज चल रहे हैं, हो सकता है वो भी आपको इंफॉर्मेशन मिल पाए। सो बी ऑन टाइम, पंक्चुअलिटी शुड बी देयर, मिनिमाइज डिस्ट्रेक्शंस। देखिए, कई बार ऐसा होता है, हम इंटरव्यू में गए हैं और हमारे फोन कॉल्स आ रहे हैं और उस पर भी रिंगटोन जो है वो बज रहा है, तो ये जो चीज है ये आपको माइनस मार्किंग कराएगी इंटरव्यू में। आपको डिस्टर्बेंस बहुत कम से कम होना चाहिए। याद रखें, अगर ये सब चीज आपने कर ली, ये सब स्टेप्स आपने फॉलो कर लिए प्री इंटरव्यू प्रिपरेशन के, तो एक इंपॉर्टेंट जो प्री इंटरव्यू प्रिपरेशन है वो है फर्स्ट इंप्रेशन। आपके चेहरे पर, आपके फेस पर हमेशा स्माइल होना चाहिए। अगर स्माइली फेस अगर आप रखेंगे तो इंटरव्यूअर खुश होगा, वो ये भी चाहेगा कि ये भी खुशी से आए हैं तो मैं भी खुश हूं, ठीक है ना। कई बार जो है कि हम पहुंचते हैं और सैडनेस, नर्वसनेस हमारे चेहरे से छलकती है, तो वहां पर इंटरव्यूअर भी एक्टिवली आपसे नहीं इंटरव्यू कर पाता है, ठीक है ना, और आप जो है नर्वस हो जाते हैं और आपका इंटरव्यू आपके हाथ से निकल जाता है। इंटरव्यू हाथ से निकलना मीन जॉब हमारे हाथ से निकल जाती है। फर्स्ट इंप्रेशन आपका एवर इंप्रेशन होता है। आप स्माइल रखें फेस पर, और जब आप से सपोज अगर टेबल के उस तरफ कोई सिटिंग कर रहे हैं तो आप साइड से जाइए अगर आपको हैंडशेक करना है तो, और बहुत फर्मली हैंडशेक होना चाहिए, नॉट मोर देन 3 सेकेंड। 3 सेकंड से ज्यादा आपको हैंडशेक करने की जरूरत नहीं है। सो दीज आर द प्री इंटरव्यू प्रिपरेशन। जब भी आप इंटरव्यू के लिए जाएं, ऑर्गेनाइजेशन पर रिसर्च करके जाएं, आप किससे मिलने वाले हैं उसके बारे में पता करके जाएं, और अगर आपके पास कोई इंफॉर्मेशन नहीं है तो आप जिसके थ्रू वहां जा रहे हैं, से सपोज प्लेसमेंट कंसल्टेंट या कोई रिक्रूटर है, तो उनको पता करके जाएं, उनसे कुछ क्वेश्चंस की प्रिपरेशन करके जाएं। ड्रेसअप आप बहुत ही डिसेंटली ड्रेसअप होकर के जाएं। ड्रेस कोड जो है आपका ऑफिशियल जो ड्रेस कोड होता है फॉर्मल, वही पहन के जाएं। पंक्चुअलिटी साथ में रखें, वहां पर डिस्टर्बेंस ना हो ये ध्यान रखा जाए, और आपका जो फर्स्ट इंप्रेशन है वो स्माइली फेस के साथ फॉर्मली हैंडशेक हो। सो दीज आर द थिंग्स, अगर आप करेंगे तो आपका लक जो है गुड लक बन जाएगा, राइट। सो प्री इंटरव्यू प्रिपरेशन ये सारी चीजों पे ध्यान देना है। नाउ हमने जब प्री इंटरव्यू प्रिपरेशन देखा था उसमें ड्रेसिंग देखा था हमने, ठीक है ना। सो अगर आपको सफलता प्राप्त करनी है, इफ यू वांट सक्सेस इन इंटरव्यू, देन व्हाट वुड बी योर ड्रेस, तो योर ड्रेस शुड बी प्रोफेशनल ड्रेस होना चाहिए। प्रोफेशनल कैसा होता है, कंजर्वेटिव डार्क सूट और फॉर्मल फॉर मेन्स एंड वुमेन्स के लिए सपोज साड़ी भी हो सकता है और आपका सलवार कमीज। सलवार कमीज इज ऑल्सो गुड ड्रेस, नो इश्यू एट ऑल। सो साड़ी और सलवार कमीज दोनों हो सकता है। साड़ी अगर कोई नहीं पहनते तो सलवार कमीज चलेगा वुमन के लिए। लेकिन एक ध्यान दें कि कई बार वो जो चमकीला स्पार्कलिंग टाइप का जो सलवार कमीज होते हैं ऐसा नहीं होना चाहिए, बहुत बहुत डिसेंट होना चाहिए, ठीक है ना। विजिबल, नो विजिबल बॉडी पार्सिंग एंड टैटूज, अगर कोई टैटूज वगैरह बनाया है किसी ने तो वो नहीं होना चाहिए। वैसे तो टैटूज होना भी नहीं चाहिए, ऑलराइट। आपके जो शूज हैं, ड्रेस हैं, वो प्रेस की हुई हो, पॉलिश्ड हो। कई बार ऐसा देखा गया है कि हम इंटरव्यू देने जा रहे हैं, गर्मी का मौसम है, हम लोग जो है घुसे चले जा रहे हैं, पसीना हो रहा है और हम ध्यान नहीं दे रहे हैं। नहीं, ऐसा नहीं। 10 मिनट पहले पहुंचे इंटरव्यू प्लेस पर, और आप चाहें तो वॉशरूम जा करके थोड़ा सा बाल बना लीजिए,
और डिसेंटली मींस जैसा प्रोफेशनल लुक वो देखना चाहते हैं. अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, दे आर द प्रोफेशनल, ठीक है ना. अगर ड्रेसिंग सेंस की बात करें तो इस तरह से थोड़ा सा बन करके फिर आप जाए. ज्वेलरी जो मैंने आपको बताया अभी कि अगर आपकी ड्रेस पर भी स्पार्कलिंग नहीं होनी चाहिए, चमकीले कुछ डिजाइन वगैरह नहीं होने चाहिए, तो नो डाउट ज्वेलरी भी नहीं होना चाहिए. और अगर आप पहने हैं तो बहुत मिनिमम से मिनिमम, बहुत मिनिमम, ठीक है ना. हेयर स्टाइल की अगर बात करें तो अभी जो मैंने बताया कि सपोज बाल अगर बड़े हैं आपके तो पूरी तरह से आप बना करके जाएं, और कटिंग हो बाल की. कई बार हमने देखा है कि यहाँ जो साइड से होते हैं, बॉयज की अगर बात करें, मेल की अगर बात करें, तो साइड से ये बाल इधर उधर बिखरे हुए रहते हैं. नो, इट शुड बी वेरी ट्रिम्ड, ठीक है ना. अगर आपने बियर्ड रख रखा है वो भी ट्रिम्ड होना चाहिए. अगर आपने अगर शेव करते हैं तो बिल्कुल नीट एंड क्लीन शेव होना चाहिए. और ये ध्यान रखें, जब आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो आप अगर खुशबू का यूज करते हैं, परफ्यूम का, तो बहुत लाइट हो, स्ट्रांग ना हो, क्योंकि स्ट्रांग परफ्यूम से क्या होता है, वो सिर पे चढ़ता है, उससे जो है सरदर्द होने लगता है. तो अगर ऐसी कोई चीज होती है इंटरव्यूअर की तो वो आपको डिसलाइक कर सकता है. वेल ग्रूम्ड होना चाहिए, ठीक है ना. हमने बात करी आपके नेल वगैरह कटे हुए हों, इस तरह से मिनिमम मेकअप होना चाहिए. लेडीज ज्यादातर ये मेकअप करती हैं, कई बार मेल भी. मैंने ऐसी एग्जांपल्स देखे हैं कि एकदम से जो फेस पाउडर होता है उसको चिपका के आ गए हैं और अपना कलर हाथों का अलग जा रहा है और फेस का अलग जा रहा है. इट शुड नॉट बी देयर. कंजर्वेटिव हेम एंड नेकलाइंस होनी चाहिए. शर्ट ब्लाउज जो भी मेल फीमेल पहन करके गए हैं तो प्रेस होना चाहिए, नो डाउट. डार्क शॉक्स होने चाहिए और पेंटोज होना चाहिए. सो ये सारी चीजें जो है आपको ड्रेसिंग सेंस में ध्यान देना है कि इन सारी चीजों को हमें करके जाना है. और जो चीजें डोंट डू वाली है, नहीं करना है, वो नहीं करना है. जैसे ज्वेलरी नहीं पहनना है, हमें ज्यादा मेकअप नहीं करना है, ठीक है ना. हेयर स्टाइल्स हमारी प्रॉपर होना चाहिए. सो ये सारी चीजों को नहीं करना है तो नहीं करना, और कुछ चीजों को करना है तो हमें वही चीजें करनी है. सो दिस इज द ड्रेसिंग सेंस. इफ वी विल डू, वी विल क्रैक द इंटरव्यू, वी विल विन द जॉब. ओके. सो हाथ मिलाना भी एक कला है, और हाथ मिलाने से टच थेरेपी जो है उससे भी पॉजिटिविटी जो है हम लोग ट्रांसफर करते हैं. सो जब भी आप हाथ मिलाएं अपने इंटरव्यूअर से तो ध्यान रखें अपने चेहरे पर, फेस पर स्माइल हो. यू शुड बी विथ अ स्माइली फेस विथ ए गुड एंड फर्मली आई कॉन्टेक्ट एज यू आर डूइंग हैंडशेक विथ हिम और हर, ठीक है ना. अगर आप सामने फीमेल है और आपको हैंडशेक करना हो रहा है तो बहुत फर्मली, बिल्कुल भी ना उस पर फोर्स हो. लेकिन अगर मेल है तो हल्का सा आपका फोर्स हो सकता है, ठीक है ना. वैसे तो फर्स्ट फोर फिंगर से ही फीमेल से हम लोग हैंडशेक करते हैं, बट एज पर द एचआर रूल्स आपको पूरा हैंडशेक करना होगा वहां पर. सो आप बहुत ही फर्मली, बहुत ही हल्केपन के साथ जो है अपना हैंडशेक करेंगे. ऐसा ना हो कि उसको पकड़ लिया और उसको निचोड़ दिया, पूरा दबा रहे हैं आप, ठीक है ना. और वो कोशिश कर रहे हैं इंटरव्यूअर हाथ छुड़ाने की, तो ये सारा एक बैड एक्सपीरियंस हो जाएगा और ये हमें जो है हमारी जॉब से हाथ धुलवा सकता है. हमें हो सकता है कि हम लोग वहां पर विन पोजीशन में नहीं आए. आपकी जो पाम है, आपकी जो हथेली है, वो हमारे इंटरव्यूअर की हथेली से मिलना चाहिए, ठीक है ना. यूज फर्म हैंडशेक, एडजस्ट योर ग्रिप द अदर पर्सन से, हमने बात करी है. ऐसा भी प्रेशर ना हो कि वो अपना हाथ जो है छुड़ाने लगे या उसके फेस पर वो पता चले कि इतना जोरदार मेरा जो है हाथ दबाया इन्होंने. होल्ड द हैंडशेक फॉर 2 to 3 seconds, मेकिंग ए स्लाइट अप एंड डाउन पंपिंग मोशन, जो हम करते हैं ना ऊपर नीचे थोड़ा सा हिलाने का, वो मोशन आप करें, ठीक है ना. दैट्स इट, बस इतना ही, 2 to 3 seconds, मैक्सिमम 3 seconds, इससे ज्यादा नहीं. अगर मान लीजिए आप इंटरव्यूइंग रूम में पहुंच चुके हैं और मान लीजिए कभी पसीना है हथेली पर आपके,
तो आप क्या करें, आपका रुमाल रखें या टिश्यू रखें जिससे कि आप जो है अपनी हथेली साफ कर लें। कभी भी इंटरव्यूअर से जब भी आप हैंडशेक करेंगे तो योर पाम शुड बी ड्राई, वो कभी भी पसीने वाला वेट नहीं होना चाहिए, स्वीटी नहीं होना चाहिए। ऑलराइट, सो बहुत फर्मली आपको जो है हैंडशेक करना है। नाउ कुछ इंटरव्यूअर होते हैं उन्हें बहुत सारी चीजें अच्छी नहीं लगती है, ठीक है ना, तो वो हम देख लेते हैं कि उन्हें क्या अच्छा नहीं लगता है। उन्हें अच्छा नहीं लगता है कि कोई उनकी तरफ न देखे। जब हम किसी इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो इंटरव्यूअर जब हमारे सामने होते हैं तो व्हाट वी आर डूइंग, हम लोग लेफ्ट में देख रहे हैं, राइट में देख रहे हैं, वी शुड नॉट डू दिस टाइप ऑफ थिंग्स। हमें गुड आई कॉन्टेक्ट रखना है हमारे एचआर से, हमारे इंटरव्यूअर्स, ताकि कॉन्फिडेंस नजर आए। अदरवाइज क्या होगा, वो ये सोचेंगे कॉन्फिडेंस नहीं। और जब जब भी हम जेस्चर पोस्चर बॉडी लैंग्वेज की जब हम बात करते हैं, जब हम लेफ्ट राइट में देखते हैं, इधर उधर आई कॉन्टेक्ट नहीं मिलाते हुए बात करते हैं, तो मीन्स हम लोग जो है कॉन्फिडेंट नहीं है। वट एवर वी आर सेइंग, कहीं ना कहीं लैक ऑफ कॉन्टेक्ट, लैक ऑफ कॉन्फिडेंस नजर आता है इफ वी आर डूइंग लैक ऑफ आई कॉन्टेक्ट। सो दिस शुड नॉट बी देयर। तो 67% जो कैंडिडेट्स हैं वो ऐसा करते हैं, और दिस इज वन ऑफ द बिगेस्ट मिस्टेक, एंड वी शुड शुडंट डू दिस दिस मिस्टेक। देन 26% ऐसे पार्टिसिपेंट, ऐसे एप्लीकेंट्स होते हैं जो कि रिजेक्ट हो जाते हैं बिकॉज फिजी टू मच, वो बहुत ज्यादा नर्वस होते हैं, इधर उधर देखते हैं, ठीक है ना, उन्हें समझ नहीं आता है कि अब क्या कहना है, बिकॉज ऑफ लैक ऑफ नॉलेज। नॉलेज होगा तो आपको कॉन्फिडेंस होगा, ठीक है ना, ज्ञान ही विश्वास का आधार है, तो आपको नॉलेज होना चाहिए। जब हमने बात करी है अभी थोड़ी देर पहले ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, एचआर और सेल्स टीम के बारे में, इफ वी आर गोइंग फॉर सेल्स तो एचआर के बारे में नॉलेज होना चाहिए, तो ये नॉलेज आपको कॉन्फिडेंस क्रिएट करेगा, तो आप नर्वस नहीं होंगे, विजिट नहीं होंगे। 21% इंटरव्यूअर्स जो है वो कैंडिडेट्स को रिजेक्ट कर देते हैं जो कि वीक हैंडशेक करते हैं, क्योंकि पहला इंप्रेशन जो होता है आपका सीवी, आपका कवर लेटर, आपका पहला इंप्रेशन क्रिएट करता है। देन उसके बाद जब आप एंटर करते हैं रूम में, और उसके बाद फर्स्ट टाइम जब आपने कॉन्फिडेंस के साथ उसको विश किया, ग्रीटिंग्स किया, देन उसके साथ ही साथ आपने उनको हैंडशेक किया, तो ये सारी चीजें जो है आपको विनिंग और कॉन्फिडेंस क्रिएट करती है। लेकिन अगर आपने वीक हैंडशेक किया तो 21% कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं जो वीक हैंडशेक की वजह से रिजेक्ट कर दिए जाते हैं। नाउ अगर जो हम कहते हैं कि फ्री का गहना जो इंसान को इस ह्यूमन को मिला है तो वो है स्माइल। अगर आप इंटरव्यूअर को इम्प्रेस करना चाहते हैं, इंटरव्यूअर को अगर खुश मिजाजी के साथ, पॉजिटिविटी के साथ आप चाहते हैं कि वो आपको सेलेक्ट करे, तो यू शुड वियर द स्माइल ऑन योर फेस। वियर मींस आपके फेस पर स्माइल होना चाहिए, ठीक है ना। अगर आप स्माइल नहीं रखते हैं अपने फेस पर तो 39% कैंडिडेट इसीलिए रिजेक्ट हो जाते हैं, वो अपने फेस पर स्माइल नहीं रख पाते हैं। तो हमें क्या करना है, हमें ये करना है जब भी इंटरव्यू के लिए जाएं, आपके इंटरव्यूअर के साथ आपके गुड आई कॉन्टेक्ट होना चाहिए, आप नर्वस बिल्कुल ना हो, आप हैंडशेक प्रॉपर करें, वीक हैंडशेक ना करें, और आपके चेहरे पर स्माइल होना चाहिए। सो हमें इन चीजों पर फोकस करना होगा। ऑलराइट, अगर हम ये कर पाए तो हम जो है सक्सेसफुल हो जाएंगे और हमें जॉब मिल जाएगा। कुछ डूज होते हैं, कुछ डोंट होते हैं, जिसके बारे में हमने थोड़ी देर पहले भी अभी बात की है पिछली स्लाइड्स पर। सो व्हाट आर द डूज, व्हाट वी हैव टू डू व्हेन वी आर गोइंग फॉर इंटरव्यू। देखिए, सबसे पहले यह है कि हम क्या करते हैं कि सपोज हम बाहर से किसी अदर लोकेशन से जा रहे हैं तो हमारे पास दो बैग भी हो सकते हैं। तो ध्यान रखें आप कि आपके पास जो भी कुछ
सामान है, साइड में रखें, बाहर रख दें, और कॉम्बिनेशन जो है वो ना बना करके चलें, वो थोड़ा सा डिसऑर्गेनाइज्ड लगेगा। आपके साथ में आपका एक फोल्डर होना चाहिए जिसमें एक सीवी का कॉपी होना चाहिए, मैक्सिमम 2-3 कॉपीज भी रख सकते हैं आप, हो सकता है वहां पैनल हो तो हो सकता है कि वो आपसे डिमांड कर ले, मे भी उनके पास हो, लेकिन फिर भी आपसे डिमांड कर ले तो आपके पास एक्स्ट्रा कॉपी होना चाहिए। तो आपके पास सिंपल एक फोल्डर होना चाहिए, बाकी सारी चीजों को आप कैरी न करें, ठीक है ना। आपके जो शूज है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। कई बार आपने देखा होगा, अगर आप इफ यू आर एक्सपीरियंस्ड इनटू जॉब, सो ऑफिस में फीमेल्स या मेल भी ऐसे शूज पहनते हैं जिन जब वो चलते हैं तो हर स्टेप पर आवाज आती है, टक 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 टक। इफ यू आर अगर आपने मूवीज देखी हो तो पुरानी मूवीज में हीरो जो होते हैं या विलन होते हैं वो ऐसे शूज पहना करते थे, ऊंची एड़ी होती है, हिल उसकी ऊंची ओड़ी, तो वो टक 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 बोलते। तो ये डिस्ट्रिक्शन नहीं होना चाहिए, ये चीज वहां होने ही नहीं चाहिए। शूज बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं जब आप अंदर जाते हैं, ठीक है ना। फीट स्लाइटली एंगल्ड, जब भी आप इंटरव्यूअर के सामने हैं, अगर आप आमने सामने हैं तब भी चल सकता है ये, लेकिन अगर स्लाइट एंगल्ड है, स्लाइट, तो ज्यादा अच्छा होगा, बेहतर होगा। बट अगर आमने सामने भी हैं तो चलता है, लेकिन ऐसा ना हो कि इंटरव्यूअर आपके सामने है और आप बिल्कुल लेफ्ट साइड की तरफ घूम गए हैं या बिल्कुल राइट साइड की तरफ घूम गए हैं, इट शुड नॉट बी देयर, ठीक है ना। स्लाइट एंगल हो सकता है। बी कॉन्फिडेंट, आप जो है हमेशा जब भी इंटरव्यू के लिए जाएं, नॉलेज गेन करके जाएं। जब भी आपके पास जब नॉलेज होगा तो आप जो है प्रॉपर वे में उनको जो है फेस कर पाएंगे। और कई बार जो है जब आप जाते हैं इंटरव्यू के लिए तो आप याद रखें कि आप रोल प्ले करके जाएं या प्रैक्टिस करके जाएं घर पर भी, हो सकता है। सर सपोज पहला क्वेश्चन उन्होंने कर दिया, टेल मी अबाउट योर सेल्फ, तो आप उसकी प्रैक्टिस पहले ही घर पे करें। ज्यादा टाइम पे ये होता है कि अगर घर पे कोई और है तो उनके सामने बैठ करके भी कर सकते हैं या फिर कांच के सामने बैठ के कर सकते हैं, तो दैट वुड क्रिएट एन इम्पैक्ट, ठीक है ना। Then, ये कुछ डूज हैं जो हमें करने हैं, और जो नहीं करना है वो ये है कि आप जो है नर्वसली स्माइल ना करें, ठीक है ना। जैसा हम फ्रेंड्स वगैरह में कर लेते हैं कई बार, तो वो वैसे स्माइल नहीं देनी है। बी प्रोफेशनल, ठीक है ना। आपके लिप्स जो हैं वो पर्सिस नहीं होने चाहिए। आप कॉन्ट्रैक्ट और एक्सपांड, क्लेम योर स्पेस बट डोंट बी टू टेरिटोरियल। आप कई बार ऐसा होता है कि जब इंटरव्यू में पहुंचे हैं तो हम सिटिंग कर लेते हैं, ठीक है ना, और हाथों को ऐसे बांध लिया, ऐसे कर लिया, ये सब चीजें जो है ये बॉडी लैंग्वेज हमारा नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। टच योर फेस इन हेयर, कई बार उन्होंने कुछ चीजें पूछी या नहीं भी पूछी है, अभी अभी इंटरव्यू स्टार्ट नहीं हुआ है, बट what you are just doing like this, you are doing like this, ये सब चीजें नहीं होना चाहिए कि आप जो है बालों में खुजा रहे हैं, आप और कुछ कर रहे हैं, अपने हाथों को घुमा रहे हैं, अपनी फिंगर्स को घुमा रहे हैं, ये चीजें नहीं होना चाहिए। तो इन चीजों का कॉन्शियसली हमें ध्यान रखना है। अगर हम ये चीजें ध्यान रख पाए तो यू विल विन द इंटरव्यू एंड यू विल गेट द जॉब। All right. So, एक क्वेश्चन जो है आप अक्सर सुनते हैं जो कैंडिडेट को पूछा जाता है कि टेल मी अबाउट योर सेल्फ, एक बहुत कॉमन क्वेश्चन है। जबकि हमने हमारे रिज्यूमे में सब कुछ बताया है हमारे बारे में कि हमारा नाम क्या है, हमारा बैकग्राउंड क्या है, हमने कहाँ वर्क किया है, क्या असाइनमेंट हमने क्रैक किए, व्हाटएवर जो भी है, बट फिर भी वो ये पहला क्वेश्चन यही करते हैं। वो क्या चेक करते हैं, वो चेक करते हैं आपका कॉन्फिडेंस, आपका नॉलेज एंड व्हाटएवर यू हैव डन। क्योंकि कई बार ऐसा होता है सीवी में, अपने रिज्यूमे में कैंडिडेट्स जो होते हैं कुछ एक्सेस भी लिख देते हैं, ठीक है ना। तो उन्हें ये जज हो जाता है, जब ये क्वेश्चन करते हैं तो उन्हें जज हो जाता है कि क्या जो बोला गया है और जो लिखा गया है दोनों सही है या नहीं है,
तो हमें बहुत प्रोफेशनल इसका आंसर देना होगा. फोकस ऑन वन स्टोरी टू टेल, बी कंसाइज एंड बी स्पेसिफिक, कनेक्ट योर स्टोरी टू द पोजिशन, वट एवर द पोजिशन यू आर अप्लाइंग फॉर. ठीक है ना, फर्स्ट स्टार्ट विथ योर प्रोफेशनल बैकग्राउंड और करंट से शुरू करते हैं. इफ यू आर डूइंग अ जॉब करंटली यू स्टार्ट विथ दैट. If you are not doing, you are fresher, then start with your last assignments or summer training or आपकी जो भी trainings रही हैं उनसे आप शुरू कर सकते हैं. लेकिन अगर आपने कहीं work किया है तो आप start उसी से करेंगे. ठीक है, आपके पास सबसे पहले professional आप रहेंगे, professional आपकी जो experiences हैं वो share करेंगे इस question में. Secondly आप पूछा गया है तो एकेडमिक शेयर करेंगे, देन उसके बाद फैमिली बैकग्राउंड को शेयर करेंगे. बट बी स्पेसिफिक, अगर वहां जरूरत महसूस होती है, अगर उनकी डिमांड होती है तो. अदरवाइज प्रोफेशनल आपने बैकग्राउंड दिया उन्हें, ठीक है ना, और उसके बाद आपको स्टॉप करना है वहीं. और जिस पोजिशन के लिए आपने अप्लाई किया है उस पोजिशन को आपके बैकग्राउंड के साथ आपको कनेक्ट करना है. कई बार जब हम इंटरव्यू में जाते हैं तो पहला क्वेश्चन तो टेल मी अबाउट योरसेल्फ जनरली यही होता है, ठीक है ना. लेकिन कई बार और भी क्वेश्चंस होते हैं जो बड़े कॉमन होते हैं, जिस पर हम अभी देखने वाले हैं. तो सपोज आपकी स्क्रीन पर है, व्हाट डू यू नो अबाउट द ऑर्गेनाइजेशन, दिस ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है ना. सो आपको करंट में ऑर्गेनाइजेशन क्या काम कर रही है, क्या अचीवमेंट्स हैं, कौन उसकी मैनेजमेंट टीम को लीड कर रहे हैं और क्या उनके विजन है, उसके बारे में पता होना चाहिए. ऑलराइट, सो ये हमने प्री प्रिपरेशन में भी देखा था, ठीक है ना. ये भी एक कॉमन क्वेश्चन होता है, ठीक है. देन व्हाई डू यू वांट दिस जॉब, वो आप जॉब क्यों चाहते हैं, उसमें आप अपने लास्ट असाइनमेंट्स के बारे में बताएं और उसको कनेक्ट करें, जो हमने लास्ट स्लाइड पे अभी देखा था कनेक्टिंग. देन कुछ गोल्स और ऑब्जेक्टिव्स जिसको आप अचीव नहीं कर पाए हैं, कुछ अचीव कर पाए हैं, वो आपकी नेगेटिव और नेगेटिविटी एंड पॉजिटिविटी दोनों स्किल्स को चेक करते हैं, ठीक है ना, कि आप क्या सोचते हैं उन सिचुएशंस के बारे में. कई बार ऐसा होता है कि सिचुएशंस देकर के या सिचुएशंस जो आई हैं उसको डिस्क्राइब करते हुए वो कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट को भी देखना चाहते हैं, आपकी नेगोशिएशन स्किल्स को देखना चाहते हैं, आपकी और भी स्किल्स को चेक करना चाहते हैं. देन फ्यूचर के बारे में देखना चाहते हैं, आप क्या ऑप्टिमिस्टिक हैं, कितने पॉजिटिव हैं, तो ये क्वेश्चंस भी करते हैं वो. वेयर डू यू वांट टू सी योरसेल्फ इन 5 years. सो दीज क्वेश्चंस वो लोग करते हैं. और स्ट्रेंथ एंड वीकनेस के बारे में कॉमन चीज की आप क्या स्ट्रेंथ एंड वीकनेस रही है करंट पोजिशन पे, ये भी पूछते हैं कि आप अभी जिस कंपनी में काम कर रहे हैं, जिस पोजिशन पे काम कर रहे हैं, आप वो क्यों छोड़ना चाहते हैं. ऑल राइट, Why should you we give you this position? ये position क्यों चाहते हैं और वो क्यों छोड़ना चाहते हैं. और कोई ऐसा चैलेंज जो आपने लाइफ में, बहुत बड़ा चैलेंज हो आपकी लाइफ में और जो आपने फेस किया हो, ये questions कर सकते हैं. क्या आप जो है टीम में काम किए हैं या कर सकते हैं, आपका कोई टीम में वर्क किया हो आपने और वो क्या अचीवमेंट रहा है, वो आपने कैसे किया है, इस तरह से questions भी आपसे कर सकते हैं टीम टीम वर्क को लेकर के, ठीक है ना. देन व्हाट इज द फर्स्ट थिंग यू वुड चेंज इफ यू वर टू स्टार्ट वर्क हियर, क्या चीज आप मींस आप क्या चेंजेस ला पाएंगे. सिंपल, आप क्या चेंज ला पाएंगे. चेंज लाने से मतलब है व्हाट विल यू वैल्यू एड इन द ऑर्गेनाइजेशन और इन टू दिस प्रोफाइल, सो दैट ऑर्गेनाइजेशन विल बी बेनिफिटेड बाय योर एक्सपोजर, योर स्किल्स, योर नॉलेज. तो यहाँ पर इंटरव्यूअर जो है आपके नॉलेज को चेक करता है, आपकी स्किल्स को चेक करता है, स्किल्स से डायरेक्टली कनेक्टेड है आपका एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस को चेक करता है, आपके ऑप्टिमिज्म को चेक करता है, आपकी पॉजिटिविटी को चेक करता है, इन इन तरह के क्वेश्चंस करके. ऑलराइट, सो आपको जो है इस क्वेश्चंस में, इन क्वेश्चंस में ध्यान देना है. बड़े ही साइकोलॉजिकल क्वेश्चंस होते हैं, बिहेवियरल क्वेश्चंस होते हैं ये. इसमें आपको जो है अपनी स्ट्रेंथ वीकनेस का भी ध्यान रखना है. कोई
एक्सेस आपको नहीं बताना है, कोई ज्यादा करके नहीं बताना है, जो एक्चुअल है, जो ट्रू है, वही बताना है आपको। कई बार होता है सर हमारा ये टारगेट था और हमने ये टारगेट पूरा कर दिया और पता चला कि ऑर्गेनाइजेशन का ही टारगेट इतना नहीं था जितना आपको मिल गया। तो ये सारी चीजें जब पकड़ में आती है इंटरव्यूअर के, तो वहां पर आपका इंप्रेशन भी गलत जाता है और जॉब भी हाथ से निकल जाता है। सो यू शुड अवेयर अबाउट दैट कि हमें बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड टू जो भी सही है वही हमें करना है। प्रिपेयर योर स्टार्स, अंडरस्टैंड व्हाट स्किल्स द कंपनी कंसीडर टू सक्सेस देयर एंड राइट आउट स्टार्स फॉर ईच स्किल्स ऑन योर रिज्यूम्स। स्टार मेथड क्या होता है? कोई सिचुएशन, टास्क, एक्शन और रिजल्ट। आपको आपकी कंपनी ने जब आपका लास्ट असाइनमेंट रहा है, देखिए अगर आप प्रेशर हैं तो आपको यूनिवर्सिटी में भी टास्क मिलते हैं, आपके कॉलेज में भी टास्क मिलते हैं कई तरह के। तो सपोज कभी एनुअल फंक्शन भी हो सकता है, कभी आपका जो है कि प्लेसमेंट ऑफिसर्स के साथ आपको असिस्टेंट एक जिम्मेदारी दी है कि जो कंपनीज आ रही हैं कॉलेज के स्टूडेंट्स के उसके साथ इंटरव्यू कराने हैं, दो यू आर सेकंड ईयर और थर्ड ईयर, आप लास्ट ईयर में नहीं है बट आपको दी गई हो। तो ऐसी सिचुएशंस, कोई भी सिचुएशंस के बारे में आपसे पूछा जा सकता है। ये फ्रेशर की बात कर रहा हूं, अगर आप ऑलरेडी वर्क कर रहे हैं तो आपको सिचुएशन दी गई है वहां पर, तो उसके बारे में आपको बताना होगा कि क्या वो सिचुएशन थी और कैसे आपने उसको फेस किया, कैसे आप उससे ओवरकम हुए, ठीक है ना। और उसमें उस सिचुएशंस को ओवरकम करने में आपने क्या क्या टास्क किया, वहां पर क्या क्या टास्क उसमें इन्वॉल्व था, देन उसके बाद आपने एक्शन क्या लिए, ठीक है ना, और उसका रिजल्ट क्या आया। रिजल्ट ऑलवेज शुड बी पॉजिटिव। कोई भी नेगेटिव सिचुएशन आप वहां पर डिस्क्राइब नहीं करेंगे, नेगेटिव सिचुएशन जहां आप फेल हुए हैं वो एग्जांपल नहीं लेंगे, ठीक है ना। तो आपको जो है सिचुएशन दी गई है, उस पर टास्क क्या किया, उसका एक्शन क्या आया और उसका रिजल्ट क्या मिला आपको, वो आपको बताने हैं। तो स्टार मेथड आपको जो है प्रिपेयर होकर के जाना है। आप पहले से जो है दो तीन ऐसी सिचुएशन जो होती हैं अपने साथ वो आप पहले से प्रिपेयर कर लें, ठीक है ना। तो सपोज हो सकता है कि JFM जनवरी फरवरी मार्च, इफ यू आर अ बैंक मैनेजर तो आपके पास क्या टास्क उन्होंने दिए थे, आपने JFM में उसको कैसे पूरा किया। तो सपोज ये एग्जांपल ले सकते हैं कि अभी JFM में हमारे पास कोरोना पैंडेमिक रहा है, उसके अंदर आपने किस तरीके से इस सिचुएशन को फेस किया और किस तरीके से आप जो है ओवरकम हुए उस चैलेंज से, उस सिचुएशन से। तो ये आपको जो है रखना है आपके साथ। देन टॉप इंटरव्यूअर्स जो होते हैं उनके क्वेश्चंस क्या हो सकते हैं उसके बारे में बताया गया है हमें, ठीक है ना। जो पहले भी हमने डिस्कशन किया है, टेल मी अबाउट योर सेल्फ, टेल मी समथिंग अबाउट योर सेल्फ, व्हाट डू यू नो अबाउट आवर कंपनी, व्हाट डू यू नो अबाउट द पोजीशंस यू आर अप्लाइंग फॉर, क्या प्रोफाइल है, जो प्रोफाइल क्या है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। आपको अगर वो जॉब मिलता है तो उस पर आपको क्या रेस्पॉन्सिबिलिटीज और आपको क्या जो है काम करना होगा, इसके बारे में आपके पास नॉलेज होना चाहिए उस प्रोफाइल के बारे में। व्हाट आर योर स्ट्रेंथ एंड वीकनेस, क्या आपकी वीकनेस है और क्या स्ट्रेंथ है उसके बारे में पता होना चाहिए। और व्हाई शुड वी हायर यू, ये एक सेट क्वेश्चंस हैं जो ज्यादातर पूछे जाते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम, ठीक है ना। और अगर आपको मौका मिले कि आपको जो है कि पूछने का इंटरव्यूअर से, तो क्या आप जो है पूछ सकते हैं, तो व्हाट डू यू लाइक मोस्ट अबाउट वर्किंग फॉर दिस कंपनी, टेल मी अबाउट द कल्चर, कल्चर के बारे में पूछ सकते हैं, कंपनी के कल्चर के बारे में। डो यू नो ईच एंड एवरीथिंग थ्रू गूगल, थ्रू वेबसाइट, थ्रू सम ऑफ योर कलीग्स, दोज हु आर वर्किंग देयर, बट यू कैन आस्क दिस टाइप ऑफ क्वेश्चंस कि व्हाट आई वांट टू नो अबाउट द कल्चर ऑफ द कंपनी, ठीक है ना, एंड व्हाट यू लाइक इन द कंपनी मोस्ट। सो हाउ विल आई बी एवेल्युएट ड्यूरिंग माई फर्स्ट 3 months, कैसे मुझे एवेल्युएट किया जाएगा, क्या मेरा जो है एवेल्युएशन मैथड होगा, ये पूछ सकते हैं। सो दिस इज द पॉजिटिव क्वेश्चन कि यू आर स्ट्राइकिंग दैट आई एम गोइंग टू बी द मैनेजर इन योर कंपनी, यू आर स्ट्राइकिंग ऑन दिस थिंग, ठीक है ना। वाई इज द पोजिशन वैकेंट, आप पूछ सकते हैं कि क्या ये नई प्रोफाइल आपने जनरेट की है, मीन्स आप ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो इससे आपको ये पता चल रहा है कि क्या ये प्रोफाइल नया जनरेट हुआ है या ओल्ड वन है जिसको कोई
कंपनी से छोड़ के गया है, ठीक है ना, तो उससे ये भी आपको नॉलेज होगा कि वो जो लास्ट कैंडिडेट था जो छोड़ के गया है इस प्रोफाइल को, वो क्यों छोड़ के गया है, इसके बारे में भी आपको एचआर मैनेजर या इंटरव्यूअर आपको बता सकते हैं. व्हाई डू यू थिंक जॉब एप्लीकेंट्स चूज टू वर्क हियर रादर देन योर कॉम्पिटिटर्स? इट्स अ गुड क्वेश्चन, जो कि एक बड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है, जो आप इंटरव्यूअर से पूछ सकते हैं कि मैं यहीं पर क्यों काम करूं बजाय कि कॉम्पिटिटर के, कॉम्पिटिटर कंपनीज भी हैं, मैं वहां पर भी कर सकता हूं, तो यहां क्यों करूं, क्यों ऐसा क्यों करूं, एंड व्हाट आर द नेक्स्ट स्टेप. और आप ये भी पूछ सकते हैं कि आगे मुझे क्या करना, व्हाट विल बी द नेक्स्ट प्रोसेस और स्टेप, ठीक है ना. सो ये जब भी आप इंटरव्यूअर आपसे क्वेश्चन करें या आप क्वेश्चन करें, इंटरव्यूअर क्वेश्चन कर रहे हैं और यू आर आंसरिंग टू दैट क्वेश्चन उस वक्त भी, और जब इफ यू आर आस्किंग द क्वेश्चंस विद द इंटरव्यूअर उस वक्त भी, आप आई कॉन्टेक्ट को मेंटेन रखेंगे, आप जार्गन वर्ड्स का यूज नहीं करेंगे, एक्चुअली लाइक दैट थिंग्स, आप आपके फेस पर स्माइल रखेंगे और बहुत ही प्रोफेशनल होकर के आपका कन्वर्सेशन करेंगे, ठीक है ना. एंड स्टोरीज जो भी होगी या एग्जांपल्स जो भी होंगे आपके पास एक्सपीरियंस के साथ, प्रीवियस एक्सपीरियंस के साथ, आप जो है उनको कनेक्ट करते हुए चलेंगे, ऐसा ना हो कि वो डिस्कनेक्ट हो रहे हैं और आप अपने अपनी जो है बातें बताए जा रहे हैं और हो नहीं पा रहा है. कभी भी आप इंटरव्यूअर्स को ये न कहें, आपका लास्ट कंपनी को जो भी छोड़ने का रीजन रहा हो, इट शुड बी पॉजिटिव ऑलवेज. आप कभी ये ना कहें कि मेरा बॉस अच्छा नहीं था, वहां पर कुछ सीखने को नहीं मिला, सब कुछ मेरे साथ अनफेयर होता था, वहां की ट्रैवल पॉलिसी बहुत गंदी थी, वहां पर मुझे जो है पैसा प्रॉपर नहीं मिल पाया. ये सब चीजें जो है ये आपको इंटरव्यू विन नहीं करवाएगी, ये आपकी जॉब आपके हाथ से निकल जाएगी. इससे आपको पॉजिटिव रहना है. अगर कभी पूछा जाता है तो आप पॉजिटिव जवाब दें कि मैंने वहां से जॉब क्यों छोड़ना चाह रहा हूं, या व्हाई शुड आई लीव दैट जॉब, ऑलराइट, लेफ्ट दैट जॉब. सो दिस जॉब इज जस्ट वन ऑफ द सेवरल फॉर विच यू आर अप्लाइंग, एंड नॉट योर फर्स्ट चॉइस गोइंग इन टू द इंटरव्यूअर. You have an inside contract or relative who has given you a lot of inside information on the organization, its leadership and workplace issues. देखिए अभी जो हमने pre-preparation में बात करी थी first में, then उसके बाद फिर से हमने discussion किया है second में. Now again वही बात फिर से आई है कि आप जब भी आपके पास company से related knowledge आ जाए, लीडरशिप से रिलेटेड नॉलेज आ जाए, ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड नॉलेज आ जाए, और वर्कप्लेस के इश्यूज भी आपको पता है, तो आप कभी भी ये ना बताएं कि किस रिसोर्सेस से मैंने ये सब इंफॉर्मेशन हासिल की है. बिकॉज हो सकता है कि आपने अपने कलीग से हासिल करी हो, या उस कंपनी में आपके कोई रिलेटिव या मिलने वाले काम कर रहे हैं उनसे हासिल करी हो, तो वो इंप्रेशन उनकी जॉब पे भी गलत जाएगा. तो आप कभी भी उसके बारे में न बताएं कि मैंने ये सारी इन्फॉर्मेशन वहां से गैदर करी है, ठीक है ना. सिंपली दैट आई नो एंड इंटरनेट इज देयर, सो वो उनको भी पता है कि आप इन्फॉर्मेशन अगर लेकर के आ रहे हो तो कहाँ से लेकर के आ रहे हो, तो आपको वैसे भी डिस्क्लोज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, और वो ऐसे क्वेश्चन करेंगे भी नहीं कि आप कहाँ से मिली है इन्फॉर्मेशन. या जब वो आपसे एक क्वेश्चन कर सकते हैं कि आपने कोई फैक्ट या डेटा उनसे बताया और वो डेटा उनकी कंपनी के बारे में गलत है, तो हो सकता है कि वो पूछ ले आपसे कि आपने ये डेटा कहां से प्राप्त किया है. सो यू शुड अवेयर अबाउट दैट, बट डोंट डिस्क्लोज द नेम ऑफ द पर्सन जो आपके कॉन्ट्रैक्ट में है इनसाइड उस कंपनी में या कोई रिलेटिव है. सो ये इन चीजों का हमें ध्यान रखना है. बिगेस्ट मिस्टेक जो है वो इंटरव्यू में हम लोग क्या करते हैं, कई बार इंटरव्यूअर आपसे बोलते हैं कि यस डू यू हैव एनी क्वेश्चंस टू आस्क. सो जब वो आपको चांस दें पूछने का, तो आपको पॉजिटिव क्वेश्चंस उनसे करने हैं, जैसा कि हमने 5 एग्जांपल सभी लास्ट स्लाइड्स में देखे हैं. सो 16% जो हायरिंग मैनेजर हैं वो खुश नहीं होते हैं, उनके ऊपर बैड इंप्रेशन हो जाता है हमारा अगर हम क्वेश्चंस ना करें, जबकि उन्होंने हमें जो है चांस दिया है क्वेश्चंस का, ठीक है ना. कई बार हम क्या करते हैं
बने बनाए जो आंसर होते हैं, जो हमने गूगल से लिए हैं, जो हमने कहीं टेक्स्ट बुक से लिए हैं, वही हम जो है बोल देते हैं। ज्यादातर टेक्निकल जो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स होते हैं या एमबीए के स्टूडेंट होते हैं, फ्रेशर होते हैं, तो वो लोग ऐसा करते हैं कि बुकिश नॉलेज को वहां पर ले जाकर के फिट कर देते हैं। वो हमें नहीं करना है, टेक्स्ट बुक आंसर नहीं देने हैं, हमें अपने आंसर देने हैं। इट शुड बी पॉजिटिव, ठीक है ना, बींग एरोगेंट। 13% जो होते हैं वो क्या करते हैं कि ये एक बहुत बड़ी मिस्टेक है, ठीक है ना, कि हम लोग जो है एरोगेंट हो जाते हैं कई बार, वो ऐसे क्वेश्चंस कर लेते हैं और हम एरोगेंट हो जाते हैं। आईएएस और आईपीएस के कुछ एग्जांपल्स मैंने देखे थे जिसमें पर्सनल लाइफ से रिलेटेड वो क्वेश्चन करते हैं, लेकिन बड़े ट्रिकी क्वेश्चन होते हैं, ठीक है ना, ड्यूअल मीन्स के होते हैं, लेकिन उसको क्या होता है पॉजिटिव वे में लेकर के हमें बात करनी होती, ठीक है ना। देन टर्न अप द लेट, हमें जो है कभी भी लेट नहीं होना है, लेट होना ही अपने आप में एक जो है फेलियर है किसी भी काम में, सो इंटरव्यू में तो कभी भी नहीं। अगर आप ट्रैवलिंग करके जा रहे हैं, दूसरी लोकेशन पे जा रहे हैं या दूसरे एरिया में जा रहे हैं इनसाइड द सिटी, यू शुड अवेयर अबाउट द पाथ, द वे एंड द ट्रैफिक, कि कितना ट्रैफिक आपको मिल सकता है, कितना टाइम आपको लग सकता है, तो आप जो है थोड़ा सा टाइमिंग लेकर के चलें एक्स्ट्रा। सो यू शुड रीच बिफोर द इंटरव्यू इवन 10 मिनट्स बिफोर मिनिमम। बीइंग अनप्रिपेयर्ड, आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं और प्रिपरेशन नहीं है, ठीक है ना, तो ये तो अपने आप में एक फेलियर है, ठीक है ना। आपको जो है अपना इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशन क्या करनी है, प्री प्रिपरेशन करनी है, इंटरव्यू के वक्त की प्रिपरेशन करनी है, एंड पोस्ट इंटरव्यू भी कुछ होता है, कुछ टास्क होती है, वो भी आपको करनी है। सो प्रिपेयर होकर के जाएं, अनप्रिपेयर न जाएं। ये भी एक कॉमन एरर लोग करते हैं जिसमें वो लोग जो कैंडिडेट्स हैं वो फेल हो जाते हैं। 26% इंटरव्यूअर सेड नो होमवर्क वाज अ मैसिव नो नो। 26%, 26% जो इंटरव्यूअर्स हैं वो अगर आप प्री होमवर्क नहीं करके गए हैं, मींस आपने ऑर्गेनाइजेशन के बारे में नहीं पता किया, आपने लीडरशिप के बारे में, आपने इन चीजों के बारे में जिस जो प्रोफाइल के लिए आपने अप्लाई किया उसके बारे में नहीं पता किया, तो इंटरव्यूअर उसे डिसलाइक करते हैं, ठीक है ना। इससे ये पता चलता है कि आप प्रोएक्टिव नहीं है। अगर आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो यू शुड बी प्रोएक्टिव फॉर दैट। देन देर आर सम मोर थिंग्स वी शुड नो अबाउट दैट फॉर द इंटरव्यू, ठीक है ना। स्टार्ट स्मार्टली आप स्टार्ट करें, ठीक है। ड्रेस जो है वो प्रोफेशनल होना चाहिए। टाइम, लोकेशन, नेम और नेम ऑफ इंटरव्यूअर आपको पता होना चाहिए। फॉर ओवरसीज इंटरव्यू, अगर आप इंडिया के बाहर इंटरव्यू दे रहे हैं तो आपको इंडियन स्टैंडर्ड टाइम पता होना चाहिए, उस कंट्री का क्या है और इस कंट्री का क्या है, तो उसके अनुसार आपको प्रिपेयर होना है। कंपनी की पूरी डिटेल आपके पास होना चाहिए। अगर आप मान लीजिए ओवरसीज अप्लाई कर रहे हैं तो यू शुड नो अबाउट द कंपनी थ्रू द इंटरनेट, थ्रू लिंक्डइन, थ्रू फेसबुक पेज। देर आर सो मेनी थिंग्स वेयर टू वी कैन गेट दिस इंफॉर्मेशन, ठीक है ना। देन स्कोर द इंटरव्यू लोकेशन, स्टार्ट प्लानिंग योर रूट्स, इंटरव्यू साइट। ऐसा भी कर सकते हैं आप कि कम से कम 10 से 15 मिनट पहले पहुंचे, और आप एक चीज और कर सकते हैं कि आप गूगल मैप से, या आप एक दिन पहले अगर वहां पर जा रहे हैं फेस टू फेस इंटरव्यू है, तो आप वहां पर जो है उस लोकेशन पर एक दिन पहले जाकर के देख सकते हैं कि वो ऑफिस कहाँ है और किस जगह आपको पहुंचना है। एक बार जाकर के देख के आ सकते हैं ताकि आपको ये एक आइडिया हो जाए कि हाउ मच टाइम इट विल कंज्यूम टू रीच देयर, ठीक है ना। ताकि आप ये भी पता कर पाए कि कहाँ आपकी गाड़ी पार्क होनी है, अगर आप गाड़ी लेकर के जा रहे हैं, कार या आप जो है मोटरसाइकिल लेकर के जा रहे हैं, तो कहाँ पार्क करनी है वो पता होना चाहिए। बिल्डिंग एक्सेस कहाँ से है, कई बार ऐसा होता है कि बिल्डिंग एक्सेस करने के लिए ही लिफ्ट नहीं मिल पाती है और हम लोग जो है 5 मिनट 10 मिनट 15 मिनट और ज्यादा लेट हो जाते हैं। ऑलराइट, सो प्रैक्टिकल एडवाइस होना चाहिए। यूज द कॉमन सेंस ड्यूरिंग द इंटरव्यू। टर्न ऑफ योर मोबाइल कंप्लीटली। रिंगटोन्स कभी नहीं बजना चाहिए, और मैं तो कहूंगा कि आप जो है अपना मोबाइल स्विच ऑफ करके जाएं तो ज्यादा अच्छा है।
ताकि नो डिस्टरबेंस। मान लीजिए आपने मोबाइल का जो है वाइब्रेट मोड चालू कर दिया, तो कई बार क्या होता है कि वो अंदर से वाइब्रेशन जब आता है तब भी वॉइस आती है और डिस्ट्रक्शन होता है, आप डिस्टर्ब हो जाएंगे, इंटरव्यूअर कोई क्वेश्चन कर रहा है आप स्किप कर जाएंगे या मिस कर जाएंगे। देन उसके बाद आपको जो कॉमन सेंस है उसमें कॉन्फिडेंट लिखना है और काम दिखना है, थोड़ा शांत दिखें, एरोगेंट नहीं दिखें या एकदम से दौड़ भाग करके आ रहे हैं, तब भी आपको जो है काम रहना है। 50-50 रूल्स, लिसन एंड आंसर। देखिए, एक अच्छा वक्ता हमेशा एक अच्छा श्रोता होता है। इफ यू आर ए गुड लिसनर देन यू आर ए गुड स्पीकर। सो आपको जो है 50-50 रूल्स अपनाना है, उसमें आप प्रॉपर वे में सुने क्वेश्चंस को भी और आंसर भी प्रॉपर वे में दें। बॉडी लैंग्वेज आपकी जो है, जेस्चर पोस्चर, बॉडी लैंग्वेज जो है पॉजिटिव होना चाहिए। कैसे कि आपका आई कांटेक्ट होना चाहिए अपने इंटरव्यूअर के साथ, और हैंडशेक जब आप करें तो बहुत ही फॉर्मली करें, ठीक है ना। और हमेशा आप जब सिटिंग करें इंटरव्यूअर के सामने तो थोड़ा सा आगे की तरफ हो, ठीक है ना। आप अपनी अटेंशन बताएं, बार बार एंगेज रहें क्वेश्चंस के आंसर देने में, ठीक है ना। टाइम लें जब भी क्वेश्चंस करें इंटरव्यूअर, तो आप 2-3 सेकंड का पॉज लें और प्रॉपर वे में आंसर करें, लेकिन अटेंशन हो, ठीक है ना। रैपिड अप एंड ऑफ ऑन ए गुड नोट ऑलवेज। थैंक द इंटरव्यूअर, जब भी आप एंटर करें अगर वो परमिशन दे रहे हैं तब भी आप थैंक्स करें, ग्रीट करें, वार्मली ग्रीट करें उनको, ठीक है ना। आपकी वॉइस कम से कम उनके कानों तक प्रॉपर वे में पहुंचे, इतना करें। ऐसा नहीं कि आपने गेट ओपन किया, अंदर इनसाइड हुए, पूछ करके मैं आई कम इन, और उसके बाद में आप जो है अपने ही वॉइस में आपने विश किया, उनको ग्रीट किया, उनका ध्यान जैसे सपोज लैपटॉप पे था या फाइल में था और आपने कर लिया और उन्होंने सुना भी नहीं और आप जाकर के खड़े हो गए। सो इट शुड नॉट बी देयर, ये आपको माइनस मार्किंग दिलवा सकता है। सो आपकी वॉइस उनके ईयर तक, उनके कानों तक प्रॉपर वे में पहुंचे, उन्हें सुनाई आना चाहिए, ठीक है। इफ यू रियली वॉन्ट द जॉब, टेल द इंटरव्यूअर इन नो अनसर्टेन टर्म्स, ठीक है ना। कलेक्ट कार्ड फॉर एवरीवन, फॉलो अप। देखिए क्या होता है कि जब आपने इंटरव्यू दे दिया, ठीक है ना, मेक योर थैंक यू ईमेल और हैंड रिटन नोट्स ब्रीफ, इफ नॉट सिलेक्टेड रिक्वेस्ट फॉर फीडबैक एरिया वेयर यू डिड रॉन्ग। ऑलराइट, आपको क्या करना है, ये पोस्ट इंटरव्यू वर्क है हमारा। आप इंटरव्यूअर को, अगर आपके पास ईमेल है, वैसे तो ईमेल होना चाहिए बट समहाउ नहीं भी मिल पाते हैं कई बार, सो प्लेसमेंट कंसल्टेंट का अगर आपके पास है या आप जिसके थ्रू वहां तक पहुंचे उस इंटरव्यू तक, तो उनको एक थैंक यू मेल जरूर बनाएं, ठीक है ना। या फिर आप एक हैंड रिटन नोट भी दे सकते हैं बाहर के काउंटर पर, ठीक है ना, वो बना करके आप ले जाएं और बाहर काउंटर पे दे दें थैंक यू नोट। सो ये आपका एक इंप्रेशन लोगों से अलग हटके होगा। इफ यू आर ए यूनिक पर्सन तो यू विल गेट द जॉब। उन्हें यूनिक चाहिए, उन्हें भीड़ नहीं चाहिए, उन्हें यूनिकनेस चाहिए। और अगर आप कुछ ऐसा करते हैं, ये तो होना ही चाहिए, अगर आप कुछ ऐसा करते हैं तो यू विल बी सिलेक्टेड देयर, ठीक है ना। सो ये पोस्ट इंटरव्यू हमारा टास्क है और जो हमें करना चाहिए। ऑलराइट, ABCDE इवैल्यूएशन क्वेश्चंस होते हैं ये, ठीक है ना, जो कि आज आपने सेशन लिया है, ठीक है। सो आपको ये सेशन कैसा लगा, ठीक है ना, वो हमें बताएं। क्या आपका जो ट्रेनर है, आज प्रेजेंटर है, वो प्रिपेयर्ड था नहीं था, आपने जो एक्सपेक्ट किया क्या वो मीट आउट हुआ है, ठीक है ना। और कैसे आगे जो है हम लोग जो है इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करेंगे, तो ये सारी चीजें जो है आपको बतानी है। और यू कैन टेल अस इन चैट बॉक्स ऑल्सो, ठीक है ना। और जैसे भी आपको इन्फॉर्मेशन मिली है आप वहां भी ये बता सकते हैं कि क्या करना है। गिव बैक टू द सोसाइटी, आर सोसाइटी द AMP एसोसिएट ऑफ मुस्लिम प्रोफेशनल्स,
I am associated with the society from last 2 years as a beneficiary, you can say. But now I want to make some changes in our society, in our community. So I joined as a trainer, AMP, fi sabilillah. And alhamdulillah, I am proud to say this thing that AMP is making change in the Ummah, Chikena. There are many candidates, those who are selected through the preparation of AMP webinars, sessions, and college face-to-face trainings. So thank you so much to AMP, and thank you all of for being with this session. And I politely request to you that please increase the candidates and increase the interest towards the AMP. Thank you so much. Thank you very much, sir. Thank you very much for your time. And sir, there are some questions that the participants has written in the Q&A section. I'll read them one by one and you kindly answer them. Please. Yes. The first question is, sir, from Mustaqim Kabri. Sir, can I wear kurta pajama during the interview? Dear, this is not a formal dress and not official dress code. So you shouldn't be that. आपको बिल्कुल भी कुर्ता पजामा नहीं पहनना है. आपको सिर्फ शर्ट पैंट पहनना है. लाइट शर्ट प्लेन होना चाहिए या माइक्रो चेक्स होने चाहिए, मिनी चेक्स होने चाहिए, वहां तक भी चलेगा. बट लाइट शर्ट डार्क पैंट पहनना चाहिए. अगर टाई वहां अलाउ है, टाई तो होना ही चाहिए, ठीक है ना. सो डार्क कलर का टाई आप पहन सकते हैं, कुर्ता पजामा नहीं पहनना है. यू शुड वियर द कॉट पैंट ऑल्सो. ऑलराइट. Okay. So, and the another question is from Sania Begum. Right. What is the first thing we should do when we meet an interviewer? What is the first things we should do? All right. Do. So, सबसे पहले ये है कि if you are entering into a cabin, then get the permission first. If they will give you the permission, say thanks to them, then wish them, greet them warmly, chikena. And if there is no table between you and the interviewer, you should do handshake, and with the permission of interviewer, you can sit down there, sit there. All right. So this is the thing. Now, इस पूरे प्रोसेस में आपको अपना आई कॉन्टेक्ट रखना है इंटरव्यूअर के साथ. और दूसरी चीज, आपको अपने फेस पर स्माइल रखना है. ऑलराइट. ओके सर, थैंक यू वेरी मच. एंड सो वी विल एंड आवर सेशन हियर. ओके. ऑलराइट. थैंक यू वेरी मच भाई. थैंक यू सो मच. थैंक्स ऑल ऑफ यू, ऑल द पार्टिसिपेंट्स. एंड आई डोंट होप, आई बिलीव दैट यू विल गेट द बेनिफिट ऑफ दिस सेशन. थैंक यू सो मच. थैंक.